ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات علیا میں سے اللہ تعالیٰ کی ایک اہم صفت الصبر سے متعلق آج پڑھیں گے انشاءاللہ. ہم کہتے ہیں نا صبر، صبر کرنا، اسی سے متعلق ہے. البتہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے صفت الصبر بتانے سے پہلے دو اہم باتیں بتا دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ ہماری زبان یا ہماری شریعت یعنی شریعت اسلامیہ عربی زبان میں ہے، اور شریعت سے متعلق جو بھی لفظ ہوگا اس کا عربی زبان میں معنی کیا ہوتا ہے، عربوں کے ہاں کس معنی میں مستعمل ہے، شریعت نے کس معنی میں اسے استعمال کیا ہے، یہ جاننا ضروری ہے. ورنہ صبر اتنا عام لفظ ہے، ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، مسلمان مسلمان ہیں، غیر مسلمین کے ہاں بھی صبر ایک عام لفظ ہے، وہ بھی کہتے ہیں صبر کیجیے. صبر اچھی چیز ہے، صبر ایک صفت سے وہ بھی خوش ہوتے ہیں، اس سے متصف ہونا پسند فرماتے ہیں. لیکن کیا ہمارے ہندوستان کے جو غیر مسلمین ہیں جو صبر کا معنی مفہوم لیتے ہیں، کیا وہی ہے جو اللہ کو مطلوب ہے؟ ہرگز نہیں. اگر وہی مطلوب ہوتا تو پھر وہ مسلمان ہو جاتے. وہ تو یہ جاننا بہت ضروری ہے ہمارے لیے، غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. مشترک لفظ ہے ان کی زبان میں بھی ہماری زبان میں بھی صبر، لیکن ہمارے پاس صبر مستقل اپنے اندر ایک معنی رکھتا ہے، ایک عبادت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے تقرب کا، اللہ تعالیٰ کے تقرب کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، اس کو اسی معنی میں لینا چاہیے جو شریعت میں مطلوب ہے. یہ ایک عام بات ہو گئی. دوسری بات کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات میں سے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت الصبر، اس سے متعلق بھی جو ہر درس کے شروع میں میں بتاتے آ رہا ہوں، وہی بات یہاں بھی بتا دوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو بھی صفات علیا ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو بھی اسماء حسنہ ہیں، یہ ہم مکلف ہیں کتاب و سنت میں جو ثابت ہیں، اور قرآن مجید میں احادیث مبارکہ میں جو احادیث صحیحہ ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی صفت یا کوئی اسم ثابت ہو جائے، نام ثابت ہو جائے، تو ہم اسی بات کے مکلف ہیں کہ ہم بس مان جائیں. عربی زبان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو بھی صفت ہو عربی زبان میں اس کا کیا معنی ہے وہ معلوم ہے. الاستواء ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے عین ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ید ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الصبر ہے، ان سب کے معانی ہم کو معلوم ہیں. کیفیات ہم کو نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ صبر کرتا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے وہ ہم کو نہیں معلوم. کیوں کیوں نہیں معلوم؟ اللہ نے نہیں بتایا ہم کو، رسول اللہ نے نہیں بتایا ہم کو صلی اللہ علیہ وسلم. بتائے ہوتے تو ہم ضرور اس کو بھی بتاتے. اور اللہ تعالیٰ کے لیے جو بھی صفت اللہ کے رسول نے بتائے ہیں، اللہ کے رسول سے بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جاننے والے کون انسان ہیں؟ جب اللہ کے رسول نے اللہ کے بارے میں ہمیں اس طرح کا تعارف فرمایا اور اس کا لفظ یہی استعمال فرمایا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اس کا یہ معنی نہیں یہ معنی ہے، تاویل نہیں کی اپنے نہ صحابہ نے کی، تو ہم اصل پر باقی ہیں، اسی کے ہم مکلف ہیں، اسی پر اجر ملے گا. تاویل ایک بدعت ہے، ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. یہ ہر صفت سے متعلق میں بتاتے آ رہا ہوں آغاز میں، تو میں اس کو بھی آج بتا دیا تاکہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں. کیونکہ انسان کے لیے جب صبر کہتے ہیں تو اس کے لیے بالکل معنی مفہوم سب الگ ہو جاتا ہے.
रब्बुल आलमीन खालिक के लिए जब सब्र कहते हैं तो उसका माना मफहूम सब अलग हो जाता है। वो खालिक के लिए कमा यलीक़ु लिशानी, बंदे के लिए एक अलग मामला है। वो कैसे, मैं आगे बताएंगे आपको बिज़्निल्लाह ताला। बुनियादी बात यह है कि अल्लाह सुबहान व ताला के लिए अस्सब्रु ये सिफत साबित है अल्लाह ताला के लिए। एक हदीस मुबारक है जो मुत्तफ़क़ुन अलैह है, यानी सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में यह हदीस मौजूद है। सही बुखारी में किताब तौहीद और सही मुस्लिम में किताबुल क़ियामा, किताब सिफ़तुल क़ियामा वल जन्नति वन नार, एक किताब है सही मुस्लिम की, उसमें यह हदीस है। अल्लाह के रसूल के एक सहाबी अबू मूसा अल अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस बहुत ही अहम है, गौर तलब है, कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मा अहदुन अस्बर अला अज़न समिअहु मिन अल्लाह, जिस तरह से मैं हूँ और आप हैं, हमारे लिए जब तकलीफ़ देह बात सुनने को मिलती है तो हम सब्र करते हैं, तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देह बात पर सब्र करने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। ऐसे कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला के लिए तकलीफ़ देह बात क्या है, क्या है अज़ियत अल्लाह ताला के लिए? अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यद्दउना लहुल वलद, लोग अल्लाह ताला के लिए इब्नियत साबित करते हैं, यानी अल्लाह ताला के लिए औलाद साबित करते हैं। जैसे कि मुशरिकीन कहते हैं कि मलाइका अल्लाह ताला की बेटियां हैं, अयादन बिल्ला। यहूदियों ने कहा कि उज़ैर इब्नुल्लाह हैं, अयादन बिल्ला। और नसारा ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम इब्नुल्लाह हैं, सुभान अल्लाह व तआला अम्मा यसिफून। ये कितना अजीम गुनाह है, ये अल्लाह ताला के लिए अजियत वाली बात है, तकलीफ देह बात है। इसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल ने कहा अलैहिस्सलाम, थुम्मा युआफीहिम व यरज़ुकुहुम, इतनी अजियत पहुंचाने के बाद भी अल्लाह ताला बंदों को रोज़ी रोटी अता करता है और उन्हें आफियत से रखता है, उन्हें परेशानियों से बचा के रखता है, उनकी सारी ज़रूरतें पहुंचाते रहता है। एक हदीस है, इस हदीस में बातें हैं बहुत, लेकिन हमारे मौजू से मुतालिक बात यह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन अहदिन अस्बर अला अज़न, के तकलीफ़ देह बात पर सबसे ज़्यादा सब्र करने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के लिए सब्र करने वाली ज़ात कहा, अल्लाह ताला सब्र करने वाली ज़ात है। लेकिन ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि बंदे के लिए जो सब्र की बात आती है उसमें और खालिक में, खालिक के लिए सब्र में बहुत फ़र्क है। अल्लाह जज़ाए खैर दे हाफिज़ इब्नुल क़य्यिम को रहमहुल्लाह, उनकी किताब है उद्दतु साबिरीन व ज़खीरतु शाकिरीन। मेरे पास वो किताब मतबू नहीं है, अल मकतबतु शामिला से मैंने पढ़ा है। उस किताब में कुल 36 अबवाब हैं, जो सबसे आखिरी बाब है। उस बाब को इसी मौजू के लिए उन्होंने ख़ास किया है कि अल्लाह ताला के लिए शकूर और जो है सब्र वाली जो बात है वो। उसमें उन्होंने कहा कि बंदे के सब्र करने में खालिक अल्लाह ताला के सब्र करने में फ़र्क है। दो फ़र्क उन्होंने बताए। एक फ़र्क उन्होंने ये बताया कि बंदे को जब तकलीफ़ पहुंचती है तो फिर वो मदद का तालिब होता है कि उसकी कोई मदद करे, इसे वो अल्लाह से ही मांगता है कि ए अल्लाह तो मेरी मदद फरमा क्योंकि मैं परेशान हूँ। ये भी मांगता है कि अल्लाह मुझे सब्र की तौफीक अता कर, मुझे सब्र का फल अता फरमा, मेरी गैबी मदद फरमा। अल्लाह पर ईमान ना भी हो तो एक इंसान बहरहाल सब्र के मरहले में मदद का मुतलाशी रहता है। अल्लाह सुबहान व ताला के लिए ऐसा मामला नहीं है कि अल्लाह सुबहान व ताला यानी किसी की मदद का तलबगार हो। एक फ़र्क ही है। हाफिज़ इब्नुल क़य्यिम रहमहुल्लाह ने एक दूसरा फ़र्क ये बताया कि अमूमी तौर पर
सब्र करने वाला जो शख्स होता है वो इंतकाम नहीं ले सकता, वो किसी को सज़ा नहीं दे सकता अमूमन अमूमन, जबकि अल्लाह सुबहान व तआला का मामला ऐसा नहीं है। वो चाहता है तो उसी वक्त गिरफ्त कर सकता है, उसी वक्त पकड़ सकता है। ऐसे नहीं कि उसके हक में किसी ने कुछ कह दिया हो तो अल्लाह ताला उसका इंतकाम नहीं लेगा। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन ज़ु इंतकाम, अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे तो इंतकाम ले सकता है, बदला ले सकता है, उसी वक्त उसी पल उसकी गिरफ्त कर सकता है और नशाने इबरत बना सकता है क़यामत तक के लिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए सब्र करने का क्या मफहूम है वो हम आगे बताएंगे इंशाअल्लाह। पहले ये बात अच्छी तरह वाज़ेह हो जाए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात सब्र करने वाली ज़ात है। अल्लाह सुबहान व तआला के लिए एक इस्म एक नाम आता है क़ुरान में, अल हलीम। अल हलीम तकरीबन इसी माने में, लेकिन दोनों में ज़रा सा फ़र्क है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अल हलीम का मतलब यही है कि अल्लाह ताला बंदे को उसकी गुनाहों के बावजूद भी छूट देता है, गिरफ्त नहीं करता है, इस एतबार से कि वो तौबा कर ले तो अल्लाह ताला उसको माफ़ कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो नाम है अल हलीम, क्या मतलब है? अल्लाह ताला हलीम है ना, मतलब क्या है? अल्लाह ताला बंदे को उसके गुनाहों के बावजूद, गुनाह भले ही शिर्क क्यों ना हो, उसके बाद का फिर कोई भी गुनाह, अल्लाह ताला उसकी गिरफ्त अचानक नहीं करता है, उसे पूरा मौका देता है, उसे छूट देता है, उसे मोहलत देता है। क्यों? वो गुनाहों में रहे इसलिए नहीं, इसलिए कि ताकि वो तौबा कर ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा के ज़राए भी उसे मुयस्सर करता है। अल हलीम है रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल फातिर में, इन्नल्लाहा युम्सिकु समावाति वल अर्दा अन तज़ूला वला इन ज़ालता इन अम्सकहुमा मिन अहदिम मिन बादिह इन्नहु काना हलीमन गफूरा। ये जो आसमान और ज़मीन है ना, अल्लाह ताला इन्हें थामे हुए है। इंसानों के गुनाहों की कसरत और इंसानों के गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला ये आसमानों को और इन ज़मीनों को छोड़ दे तो फिर इंसान तहस नहस हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला के बाद कौन है जो इन आसमान और ज़मीनों को थाम के रखे? लेकिन इन अल्लाह कान हलीमन, कहा अल्लाह ने, अल्लाह हलीम है, यानी इतने गुनाहों के बावजूद भी अल्लाह ताला जो है उन्हें छोड़े जा रहा है। और अल्लाह की तौफीक से कुछ लोग माफ़ी मांग लेते हैं, अल्लाह ने कहा कि गफूरा, इन अल्लाह कान हलीमन गफूरा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसी सूरे के आखिर आयत में कहा لو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى فاذا جاء اجلهم فان الله كان بعباده بصيرا। कि अगर बंदों के गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला पकड़ना शुरू कर दे और अजाब नाजिल कर दे तो फिर इस रुए जमीन पर कोई नहीं बचेंगे, लेकिन अल्लाह ताला एक वक्त के लिए उन्हें छूट देता है। लेकिन जब अल्लाह ताला की पकड़ आ जाएगी तो फिर अल्लाह ताला के सामने सब बंदों के आमाल हैं और अल्लाह ताला सब बंदों के आमाल से बाखबर है। तो अल्लाह सुबहाना व ताला जो अल हलीम है, उसी का मिलता जुलता माना है अस्सब्र। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये जो सिफत अस्सब्र है, इसका यही माना मफहूम। अलबत्ता अल हलीम और अस्सब्र, अस्सब्र जो अल्लाह ताला की सिफत है, इसमें बाज़ अहले इल्म ये फ़र्क बताए कि अल हलीम, जैसे कि एक अजीम आलिम दीन है हम्द इब्न मोहम्मद अबू सुलेमान अल खत्ताबी रहमहुल्लाह, उनकी एक किताब है शानुद्दुआ, वो मेरे पास नहीं है, अल मकतबतु शामिला से मैंने पढ़ा है। उसमें उन्होंने लिखा कि अस्सब्र और अल्लाह ताला का जो नाम है अल हलीम, दोनों में फ़र्क ये है कि अस्सब्र का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे के अंदर कोई गुनाह देखता है और हल्की फुल्की सी उसे मोहलत भी देता है तो फिर बहुत मुमकिन है कि बहुत जल्द अल्लाह ताला उसे दुनिया में पकड़ ले, हिलाक कर दे, तबाह कर दे, इबरत इबरत बना के रख दे। अल हलीम
में उमूमन ये माना आता है कि अल्लाह ताला बहरहाल इस दुनिया में तो नहीं पकड़ता है, पूरा मौका दे देता है, और उसी गुरूर और घमंड के हालत में, बेदीनी के हालत में, दुनियादारी में गुम होकर के वो मरता है। लेकिन अल्लाह ताला की गिरफ्त करने के अलग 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 जो है अंदाज है, वो बंदा कभी महसूस नहीं करता है कि ये मुझे बहरहाल सजा ही मिल रही है। तो वो सब्र और इस अल हलीम का उन्होंने ये फ़र्क बताया है, वल्लाहु आलम। और ये फ़र्क जो है बहरहाल मुझे वाज़े हुआ है कुछ आयतों से। यहाँ इतनी बात काफ़ी है इंशाल्लाह आज के इस दर्स के लिए, क्योंकि तकलीफ़ देह बात है मेरे लिए भी, तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं भी बहुत सब्र से बैठा हूँ। तो अल्लाह सुबहान व तआला के लिए सिफत सब्र है, हमें मानना पड़ेगा। क्यों? किताब सुन्नत से साबित है। एक आलिम दीन है कवामुस्सुन्नह अल अस्बहानी रहमहुल्लाह, अल महज्जा फी बयानिल हुज्जा, उनकी किताब है मेरे पास दो जिल्दों में अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें उन्होंने लिखा कि सब्र कहते हैं किसी चीज़ को झेलना, बर्दाश्त करना। यानी अरबी जुबान में सब्र कहते हैं तहम्मुल शय, किसी चीज़ को झेलना। हम जैसे कहते हैं ना कि भाई हाँ हो गया ना, ऐसे सब्र करो, झेलो, सहना। कि अल्लाह के लिए वो नहीं कहेंगे, कहा कि चूंकि किताब और सुन्नत में सब्र का लफ्ज अल्लाह के लिए आया है, हम बस मान रहे हैं। वरना उसका हकीकी माना लेके आप मालूम करना चाहें तो फिर ऐसा नहीं होगा। अल्लाह के लिए हम माना नहीं बोलेंगे, जो बंदे के लिए कहते हैं कि बस झेल रहा है रब्बुल आलमीन, अय्याज़न बिल्ला। सब्र का मतलब यह है कि अल्लाह ताला के लिए यानी उसकी उसकी इबादत में शरीक ठहराया जा रहा है, उसके लिए औलाद साबित की जा रही है, उसने जिस चीज़ को हराम करार दिया उसको हलाल किया जा रहा है, उसने जिस चीज़ को हलाल किया है उसको हराम किया जाता है। अल्लाह ताला चाहे तो उनकी गिरफ्त कर सकता है, फिर भी उन्हें एक मोहलत देता है। तो ये मतलब है अल्लाह ताला के लिए सब्र। ऐसा नहीं कि जो नफसियाती तौर पर झेलता है जो आदमी, वो नहीं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। शरई माने में सब्र कहते हैं तो अल्लाह ताला की तकदीर पर राजी रहना। अल्लाह सुबहान व तआला खालिक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए तकदीर क्या है, नऊज़ु बिल्लाह, उसने तकदीर लिखी है पूरी कायनात की, उसकी मशीयत पर चल रही पूरी कायनात, उसने खल्क किया है पूरी कायनात को, उसी के इल्म की रोशनी में कायनात चल रही है। तो ख्वाहिशात पर कंट्रोल करना, अल्लाह ताला की तकदीर पर राजी रहना, अल्लाह की इताअत पे जम के रहना, ये जो शरई इस्तेलाह में जो सब्र की तारीफ की जाती है, ये सब अल्लाह सुबहान व तआला पर उस लफ्ज़ को रख करके इंतबाह नहीं दिया जाएगा, उसको फिट नहीं किया जाएगा। मैं समझता हूँ बात वाज़ह है इंशाअल्लाह। आखिर में एक बात, मैं बहुत दिनों से ये बात कहना चाह रहा था कि आपने देखा होगा कि कुछ नज़में पढ़ते हैं लोग जिसमें अल्लाह ताला के 99 नाम बयान किए जाते हैं। अल्लाह के कितने नाम हैं ये हमको नहीं मालूम है, किताब सुन्नत में जो साबित हैं वो 100 से ज़ायद हैं, लेकिन उनमें से कोई 99 नाम को याद करता है, पढ़ता है, समझता है, माना मफहूम मालूम कर लेता है, उसके तकाजे पूरे करता है, तो दखल अल जन्ना कहा गया, वो जन्नत में दाखिल होगा। लेकिन वो हदीस जो आती है सुनन तिर्मिज़ी, सुनन माजा, सही इब्न हिब्बान वगैरह में, हदीथ जाबिर, जिसमें अल्लाह के 99 नाम एक साथ तरतीब से बयान किए गए हैं, वो हदीस सनदन सही साबित नहीं है। उस पर मैं तकरीबन 2 साल से कहना चाह रहा हूँ, नहीं हो पा रहा है, इंशाल्लाह बहुत जल्द करूँगा, इंशाल्लाह उस हदीस का मुकम्मल दरासा पेश करूँगा। और देखेंगे आप मुसहफ़ वगैरह में भी शुरू में अल्लाह ताला के 99 नाम लिखे रहते हैं, उसी से ले गए हैं, ये सब दुरुस्त नहीं है। ये बात मैं आज के इस दर्स में इसलिए पेश किया कि उसमें एक नाम अल्लाह ताला का असबूर भी पेश किया गया है। कुरान मजीद में और किसी भी सही हदीस में अल्लाह ताला के नामों में असबूर भी है क्या, कहीं साबित नहीं है। बस ये बताने के लिए मैंने जो है उस हदीस का हवाला दिया, उस हदीस में है ये, वरना कुरान मजीद में कहीं पर भी या किसी सही हदीस में अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना के तौर पर इस्म के तौर पर अल्लाह ताला के लिए सबूर साबित हो ऐसा नहीं है, वल्लाहु आलम। वरना उस हदीस का मुकम्मल दिरासा तो मैं इंशाल्लाह एक मुस्तकिल दर्स के तौर पर करूँगा इंशाल्लाह। आज के लिए इतनी बात काफ़ी है,
अल हलीम अल्लाह ताला का नाम साबित है किताब सुन्नत से, अस्सब्र ये हदीस मुबारक से साबित है, कुरान मजीद की बेशुमार आयतों से साबित है माने के एतबार से। लेकिन अस्सबूर अल्लाह ताला का इस्म है, ना कुरान से साबित है ना किसी सही हदीस से सिवाय उस ज़ईफ हदीस के। उसका कभी दिरासा इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द करूँगा बिइज़्निल्लाह ताला। अपनी बात को मैं ख़त्म करता हूँ। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।